बदलते मौसम में खांसी होना आम बात है। आज मैं सिर्फ 4 सामग्री का ऐसा उपाय दिखाने जा रही हूँ जिससे आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाती है। इसके लिए 2 कप पानी लें और उसे ढंग से उबलने दें। जब पानी ढंग से उबलने लगे तो इसमें 8-10 कुटी हुई लौंग डालें। लौंग के बाद 8-10 कुटी हुई काली मिर्च डालें और इसे ढंग से उबलने दें। इतना उबलना है कि ये 2 कप से 1 कप रह जाए। और इसके बाद इसमें थोड़ी देर उबलने के बाद थोड़ी सी चीनी मिला दें। ये खांसी के लिए, सर्दी जुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सबसे लास्ट में इसमें थोड़ा सा घी मिला दें। ये हमारा काढ़ा बन करके तैयार है। इसे आप दिन में 1 से 2 बार आधा आधा कप पी सकते हैं। इसको आप चाय की तरह धीरे धीरे पिएं। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ऐसे और घरेलू उपाय के लिए। नमस्कार।